हूँ तेरे को मान लो क्यू कार्ड आ गया, इन दिस मैं तुम्हें एक बड़ी जबरदस्त चीज़ दस दवा, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਆ ਗਿਆ ਟਾਕ ਅਬਾਊਟ ਯੋਰ ਫੇਵਰਿਟ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ, ਕੌਣ ਆ ਤੁਹਾਡਾ ਫੇਵਰਿਟ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ? ਪਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ, ਸੋ ਕੀ ਬੋਲੋਗੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਬਾਰੇ, ਕਿਵੇਂ ਬੋਲੋਗੇ? ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਫੇਵਰਿਟ ਰਾਈਟਰ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਰਾਈਟਰ ਦਾ ਨਾਮ ਪਤਾ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਸ਼ੇਕਸਪੀਅਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਸ਼ਿਵ ਕੁਮਾਰ ਬਟਾਲਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੌਲੇਜ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਕੀ ਬੋਲੋਗੇ? ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਦਾ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਆ ਜੇ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਵਾ? ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹੜੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਬਾਰੇ ਬੋਲਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਥੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਕਿੰਨੇ ਬਾਰੇ ਬੋਲਾਂ ਮੈਂ, ਕਿੰਨੇ ਬਾਰੇ ਬੋਲਾਂ, ਆਹ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਬੇਸਿਕਲੀ ਸੋਚਣਾ ਵਾ ਕਿ ਇੱਕ ਗੁੱਡ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦੀ ਕੀ ਐਬਿਲਿਟੀਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮਿਲਦਾ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕਰਨ ਦਾ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਵਧੀਆ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ 'ਚ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੱਸੋ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼। ਉਹ ਐਜੂਕੇਟਡ ਹੋਊਗਾ, ਵੈਲ ਸਪੋਕਨ ਹੋਊਗਾ, ਗੁੱਡ ਲਿਸਨਰ ਹੋਊਗਾ, ਨਾਈਸ ਸਰ, ਗੁੱਡ, ਓਨੈਸਟ, ਠੀਕ ਆ। ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਾਂਗੇ ਜੋਬਸ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀਆਂ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀ, ਠੀਕ ਆ, ਮੈਡੀਕਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀ ਵਧੀਆ ਕੀਤੀ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਠੀਕ ਆ, ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸਡ, ਠੀਕ ਆ, ਹੋਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਾਟ ਕਰਪਟ, ਓਨੈਸਟ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਵੈਸੇ, ਓਨੈਸਟ ਹੀ ਸਰ, ਓਨੈਸਟ, ਠੀਕ ਆ, ਓਨੈਸਟ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਵੈਸੇ। ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬੋਲਤੀਆਂ, ਠੀਕ ਆ, ਓਕੇ, ਇੰਜ ਤੋਂ ਪਤਾ ਤੋਂ ਆਈਡੀਆ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਫਿਰ ਕੀ ਬੋਲਣਾ ਤੁਸੀਂ? ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਵਾ ਈਵਨ ਇਨ ਪਰਸਨਲ ਲਾਈਫ ਹੀ ਇਜ਼ ਜਾਂ ਸ਼ੀ ਇਜ਼, ਠੀਕ ਆ, ਈਵਨ ਇਨ ਪਰਸਨਲ ਲਾਈਫ ਹੀ ਇਜ਼। ਹੁਣ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਦੀਆਂ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਬੋਲੋ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ ਬੋਲੋ, ਠੀਕ ਆ, ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਇਨਸਾਨ ਦੀਆਂ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਕੀ ਹੋ ਗਈਆਂ? ਹੀ ਇਜ਼ ਡਾਊਨ ਟੂ ਅਰਥ, ਠੀਕ ਆ, ਹੰਬਲ, ਹੰਬਲ ਤੇ ਡਾਊਨ ਟੂ ਅਰਥ ਸੇਮ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵੈਸੇ, ਠੀਕ ਆ, ਸ਼ਿਵਲਰਸ, ਸ਼ਿਵਲਰਸ ਹੁੰਦਾ ਪਰਸਨ ਹੂ ਰਿਸਪੈਕਟਸ ਅਦਰ, ਫਿਲੈਂਥ੍ਰੋਪਿਸਟ, ਫਿਲੈਂਥ੍ਰੋਪਿਸਟ ਹੁੰਦਾ ਅ ਪਰਸਨ ਹੂ ਹੈਲਪਸ ਪੂਅਰ ਪੀਪਲ, ਬੇਸਿਕਲੀ ਚੈਰਿਟੀ ਵਗੈਰਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਠੀਕ ਆ, ਪੇਟਰੀਓਟਿਕ ਮਤਲਬ ਦੇਸ਼ ਭਗਤ, ਠੀਕ ਆ, ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਮਤਲਬ ਧਾਰਮਿਕ, ਇਨ ਹਿਸ ਫੈਮਿਲੀ ਲਾਈਫ ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਹਸਬੈਂਡ, ਹੀ ਇਜ਼ ਅ ਗੁੱਡ ਫਾਦਰ, ਕੁਛ ਵੀ ਲਗਾ ਲਓ, ਠੀਕ ਆ, ਓਕੇ। ਬੇਸਿਕਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਹ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਫੇਵਰੇਟ ਰਾਈਟ, ਹੁਣ ਨਾਮ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਲਗਾ ਦਿਓ, ਭਾਵੇਂ ਬਾਦਲ ਬੋਲ ਦਿਓ, ਓਨੈਸਟ ਨਾਟ ਕਰਪਟ, ਹੁਣ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ, ਸਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਗਿਆ ਫੇਵਰੇਟ ਰਾਈਟਰ, ਤਾਂ ਸੋਚੋ ਰਾਈਟਰ ਦੀ ਕੀ ਕੁਆਲਿਟੀਜ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਵਾ, ਈਜ਼ੀ ਟੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ, ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨਲ ਸਪੀਕਰ, ਠੀਕ ਆ, ਟਾਕਸ ਅਬਾਊਟ ਸੋਸ਼ਲ ਈਵਿਲਸ, ਰਾਈਟਸ ਬੁੱਕਸ ਅਬਾਊਟ ਫੀਮੇਲ ਫਿਟਿਸਾਈਡ ਐਂਡ ਵਿਮੈਨ ਐਮਪਾਵਰਮੈਂਟ, ਠੀਕ ਆ, ਨੌਲੇਜ, ਕਲੀਅਰ ਆ, ਫਾਈਨ, ਕੁਛ ਲਗਾ ਦਿਓ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਈਵਨ ਇਨ ਪਰਸਨਲ ਲਾਈਫ ਹੀ ਇਜ਼ ਫਿਲੈਂਥ੍ਰੋਪਿਸਟ ਹੁੰਦਾ ਮੈਮ, ਜਿਹੜਾ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ, ਚੈਰਿਟੀ ਕਰਦਾ, ਫਿਲੈਂਥ੍ਰੋਪਿਸਟ, ਪੇਟਰੀਓਟਿਕ ਇਜ਼, ਸ਼ਿਵਲਰਸ ਇਜ਼ ਅ ਪਰਸਨ ਹੂ ਇਜ਼ ਰਿਸਪੈਕਟਫੁਲ ਟੂ ਅਦਰਸ, ਕਲੀਅਰ ਆ, ਅਤੇ ਆਹ ਆ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਜਿਵੇਂ ਮੈਮ ਸ਼ਿਵਲਰਸ ਇਹ ਉਹ ਇਨਸਾਨ ਆ, ਜਿਵੇਂ ਮੰਨ ਲਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਗਏ ਜੇ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਠੀਕ ਆ, ਮੰਨ ਲਓ ਕੋਈ ਮੁੰਡਾ ਵਾ, ਠੀਕ ਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਊਚਰ ਹਸਬੈਂਡ ਆ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਡੀ ਤੋਂ ਉਤਰਦੇ ਹੋ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਦਾ ਵਾ, ਦਿਸ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਥਿੰਗਸ ਇਜ਼ ਸ਼ਿਵਲਰੀ, ਠੀਕ ਆ, ਬੀਇੰਗ ਰਿਸਪੈਕਟਫੁਲ ਟੂ ਅਦਰਸ, ਠੀਕ ਆ, ਬੈਠਣ ਲੱਗੇ ਕਿਸੇ ਲਈ ਚੇਅਰ ਖਿੱਚਣਾ, ਦਿਸ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਥਿੰਗਸ ਆ ਸ਼ਿਵਲਰੀ, ਡੋਰ ਓਪਨ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਕੋਈ ਪਰਸਨ ਦਾ ਟੋਪਿਕ ਆ ਜਾਵੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਠੀਕ ਆ, ਆਹ ਚੀਜ਼ ਕਰਨੀ, ਫਾਈਨ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੋਪਿਕ ਆ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਫੇਵਰੇਟ ਬੁੱਕ, ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੋਗੇ? ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਟੈਂਥ ਐਂਡ ਪਲੱਸ ਟੂ 'ਚ ਨੋਵਲ ਪੜ੍ਹੀ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਨਾਮ ਪਤਾ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਨੌਲੇਜ ਹੈਗੀ ਆ, ਗੱਲ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕਿ ਨੌਲੇਜ ਹੋਣੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ, ਠੀਕ ਆ, ਥ੍ਰੀ ਮੈਨ ਇਨ ਅ ਬੋਟ, ਮਰਚੈਂਟ ਆਫ ਵੈਨਿਸ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਯਾਦ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਤੂੰ, ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੇ ਕੁਐਸਚਨ ਪੁੱਛ ਲਿਆ, ਕੀ ਬੋਲੋਗੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਹਾਣੀ ਬਣਾਓਗੇ, ਠੀਕ ਆ, ਤਾਂ ਜੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਕਹਾਣੀ ਬਣਾਉਣੀ ਆ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਪੰਗਾ ਤਾਂ ਹੋਈ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਥ੍ਰੀ ਮੈਨ ਇਨ ਅ ਬੋਟ ਹੀ ਬੋਲਣੀ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਬਣਾਈ ਜਾਓ, ਪੰਗਾ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾ, ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਹਾਣੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਣਦੀ। ਸੋ ਫੇਵਰੇਟ ਬੁੱਕ ਬੋਲਣੀ ਆ, ਬੇਸਿਕ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਈਡੀਆ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਦੱਸ ਦਵਾਂ, ਟਾਸਕ ਟੂ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਕਰੀ ਜਾਓ, ਓ ਸੋਰੀ ਪਾਰਟ ਟੂ 'ਚ ਆਈਡੀਆ ਕਿਵੇਂ ਜਨਰੇਟ ਕਰਨਾ ਕਿਉਂ ਕਰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੋ ਕੋਈ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਜੀਵਨੀ, ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਪੇਪਰ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਰਹੀ ਆ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜੀਵਨੀ ਲਿਖੋ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਪੱਕਾ ਇਹੀ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਇਸ ਬਾਇਓਗ੍ਰਾਫੀ ਹੋ ਗਈ ਕਿਤਾਬ, ਠੀਕ ਆ, ਲਿਖੀ ਕਿੰਨੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਦਾ ਨਾਮ ਚੱਕ ਲਓ, ਠੀਕ ਆ, ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਪਵਨਦੀਪ ਕੌਰ, ਡਾਕਟਰ ਪਵਨਦੀਪ ਕੌਰ, ਠੀਕ ਆ, ਨਾਮ ਚਾਹੀਦਾ ਲਿਖਣਾ, ਡਾਕਟਰ ਬਿੱਟੂ, ਡਾਕਟਰ ਕਾਕਾ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਆ, ਨਾਮ ਲੱਗਣਾ ਵੀ ਚਾਹੀਦਾ ਡਾਕਟਰ ਅਗਲਾ, ਆਪਣੇ ਪਾਪਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲਿਖਦੇ ਕਰੋ, ਡਾਕਟਰ ਰਵਿੰਦਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੋ ਗਿਆ ਰਾਈਟਰ, ਜੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹਜ਼ਾਰ ਰਾਈਟਰ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ, ਠੀਕ ਆ। ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਆ, ਅੱਧਾ ਕਿਊ ਕਾਰਡ ਆਪਾਂ ਕੱਢਤਾ, ਸਹੀ ਆ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਆ, ਫਸਟ ਗੁਰੂ ਆਫ ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ, ਫਸਟ ਗੁਰੂ ਆਫ ਸਿੱਖੀਜ਼ਮ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਜਨਮ ਕਿੱਥੇ ਹੋਇਆ, ਸਾਰੀ ਕਹਾਣੀ ਪਤਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੇਸਿਕ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਕਹਾਂਗੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚਾਰ ਉਦਾਸੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਉਦਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਾਂਗੇ, ਫੋਰ ਜਰਨੀਜ਼ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਆ,
टू ऑल द फोर डायरेक्शन या टू ईच डायरेक्शन, हर डायरेक्शन जर्नी की उन्होंने, सही है, साउदी अरेबिया तक जर्नी की उन्होंने, क्लियर है, ठीक है। गुरु नानक देव जी ही वॉज अ सोशल रिफॉर्मर, सोशल रिफॉर्मर मतलब समाज में सही रस्ते पर पाने वाला, जो मतलब काम हो गया सोशल रिफॉर्मर, सोसाइटी को रीफॉर्म करना, ही वॉज अ सोशल रिफॉर्मर, ठीक है। उन्होंने काफ़ी सारे सोशल ईवल्स को खत्म किया, ठीक है, सुपरस्टिशंस के खिलाफ बोलिया, ठीक है, ही वॉज अगेंस्ट सुपरस्टिशंस, सही है। तो गुरु नानक देव जी जीवनी तो अपन की मिलता, तीन ही चीज़ें सीखने को मिलती हैं, किरत करो, वंड छको, नाम जपो। किरत करो की इंग्लिश की है वर्क हार्ड, ठीक है, शेयर एंड वर्शिप, वर्शिप हो गया ना, नाम जपना मेडिटेशन और चीज होंगी सर, नाम जपना वर्शिप है, ठीक है, क्लियर है, होगी किताब, सही है। गुरु नानक देव जी जीवनी आप पढ़ी है, जिन्ना मर्जी बुलवा लो, थोड़ा होर बोलना हो तो सुना दो, एक बार उन्होंने पिता जी ने उन्होंने 20 रुपए दिते टू डू बिजनेस, सही है। बस बेसिकली उन्होंने स्टोरी दस दी कि आ राइटर है फर्स्ट गुरु है ही, उन्होंने चार उदासियां कीतियां, ठीक है, सोशल रिफॉर्मर ही, सुपरस्टिशियस सोशल ईवल के खिलाफ ही, तो आ उन्हें जिंदगी सीखने मिलता। फिर तुम बोल दो मैनू की फील होया किताब पढ़ के, गुरु नानक देव जी की बाणी पढ़ के जो फील हों बोल दो, रिलैक्सड फील होया, ठीक है, स्ट्रैस सारा रिलीफ हो गया, ठीक है, एक सिंपल वे ऑफ लिविंग सीखने मिलया, सही है। तुम इनू रिकमेंड करोगे, हाईली रिकमेंड करूँगा मैं। हुण तुहानू आ गया एक टॉपिक, आ गया एक मूवी तुम वेखी हो, जन्म तुम्हारे लिखे हैगी ना मूवी, गुरु नानक देव जी जीवन की बनी, सो यस अगे करी कॉन्टिन्यू, ठीक है, हो गया। हुण एक आ गया तुहानू टॉपिक, मान लो फिर वही गल, मतलब बेसिकली समझ गए ना तुम आइडिया किवें सोचना वा, तो ये नहीं सोचना कि मैं कि किताब बोला, तो ये सोचना कि मैनू की बहुत पता, मैनू की आंदा, मैं उनके बारे बोला। तुहानू आ गया एक कंट्री जिथे तुम घूमन गए हो, हुण आपां ते किहे कंट्री नहीं घूमन गए, किहड़े कंट्री बारे बोलोगे, पाकिस्तान बारे बोलांगे, दुबई बारे, मैंने पांच फेमस जगह दसो दुबई दी, कि पता पा दुबई बारे, बुर्ज खलीफा तो पाम आइलैंड तो बाद खत्म हो जाए, पता नहीं ना। पाकिस्तान बारे बोलो, क्यों पाकिस्तान च की आ, ननकाणा साहब अद्धा क्यों कट, फिर आप गुरु नानक देव जी जीवनी कट देना, ठीक है। गुरुद्वारे को एक्सप्लेन करा, गुरुद्वारे सारे मतलब ऑलमोस्ट सेम ही, अंदर जाके मत्था टेकया, मैनू बहुत रिलैक्स फील होया, बाणी सुनी, ठीक है, प्रसाद खाता, स्वाद लगा, दोबारा लाइन चला के, सही है, कुछ भी बोलो, सरोवर च स्नान किया, फिर पाकिस्तान के तुम फिर होर किस देश की करोगे, दो शॉपिंग कर लोगे, शॉपिंग कर लोगे, पाकिस्तान कहो पंजाबी जुत्ती बड़ी फेमस है खरीद ली, सही है, पठानी सूट खरीद लिया, क्लियर है। फिर पाकिस्तान की बोली बारे बोल दो, बड़ी मिठी बोली उर्दू, पिछे पंजाबी दे विच उर्दू का मिक्सचर, ठीक है, वर्ड हुंदा है डायलैक्ट, डायलैक्ट की हुंदा जे भाषा सेम होवे पर डायलैक्ट अलग अलग होंगे, ठीक है, जिवें अपने तो जाके उधर है ना माझा मालवा दुआबा पंजाबी अलग अलग बदल जाती ना, कोई जाने बोलता अगे, कोई बोलता गाड़ी, कोई बोलता मूहरे, ठीक है, मानसा वाली साइड तो ही जाओगे वो बब्बे नूं बब्बा बोलना पैंदे आ वीरे, फिर एक इहो जी चीज़ जिहदे च पाकिस्तानी हमेशा अपने तो अगे ही रहूगे, कॉमेडी, पापा कहवा कॉमेडी शो वेख्या, चल मेरा पोते चली पाकिस्तानी कॉमेडियंस करके ही ना, सही है ना। सो बेसिकली तुही की करना वा, तुही अज घर जाके ना पांच इहो जी चीज़ां सोचनियां वा जिन्हां बारे तुहानूं प्रॉपर नॉलेज है, जिवें कि मैं अपनी गल करूँगा, तुहाडी भी मैं अपनी गल करूँगा, मैं पूरी जिंदगी मूवीज़ पढ़िया वेखिया, मूवीज़ पढ़िया मूवीज़ वेखिया, सो मूवीज़ दे विच स्पैशली सुपर हीरो मूवीज़, मार्वल ते डीसी दे बारे मेरे नाल जिन्नी मर्जी बहस कर लो, ठीक है, मेरे तो नहीं चित सकते, सारी जिंदगी दे कॉमिक बुक्स पढ़ते हैं, ठीक है। हुण मैं एक नूं एक बार क्यों घट आ गया कि एक समा जदों तुसीं किसे नाल डिसएग्री कीते हो आ चीज़, या क्यों क्यों घट आ गया कि समा तुसीं किसे अजनबी नाल गल कीती होवे, ज्यादातर जाने हो कसे दा आइडिया बोलते, मैं बस जाण डे अंकल लागे आ के बह के, अंकल कहिंदे की हाल चाल, मैं कहिंदा जी परवाह वरत, ठीक है, बेसिकली बेकार जिहा आइडिया होई कि अंकल जी ने मेरे तो पुछ लिया, अंकल आर्मी रिटायर ही, एक कसे जिहा आइडिया पता नहीं किन्ने साल तो चलता पिया, मैं आइस करदा पिया उदों वी एंशियंट आइडिया वे, ठीक है, हड़प्पन सिविलाइजेशन जमाने का। मैं की कीता, मैनूं पता मेरी दुकान होंदी, मैं क्या मैं दुकान पर बैठा, मैं मूवी वेखता पिया, एक सारी कहानी झूठी है पर कहानी उस चीज़ बारे जिंदे बारे में पता, मैं मूवी वेखता पिया, मैंने बंदा कहता कि मूवी वेखता पाया, मैं क्या कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर, तो कहता डीसी मार्वल बैटर है ना डीसी का, मैं क्या डीसी इज़ वे बैटर दैन मार्वल, ठीक है, डीसी इज़ बैटर, हूँ डीसी मार्वल ना क्यों बैटर है ये राम कथा किसी और दिन, पर मैनू पता क्यों बैटर है, सो मैं पूरा क्यू कट बड़े आराम बना सकता, उन्हें मार्वल के बेनीफिट दसे, मैं डीसी के बेनीफिट दसे, मेरे को पूरी नॉलेज हैगी, तुम नहीं बोल सकते, तुम पता नहीं, मैं बोल सकता, मैनू वीडियो गेम्स तुम पता ही है,
वीडियो गेम्स बहुत पसंद है, वीडियो गेम्स नहीं पसंद, मैं टैटू बनवाया है वीडियो गेम्स, सोचो क्या क्रेजी इंसान है ना। वीडियो गेम्स, हुण वीडियो गेम्स बारे आ गया, कोई टॉपिक आ जाए मैं कमा फरा के वीडियो गेम्स दे रहा हूं, ठीक है। उन्होंने कहा किस सेलिब्रिटी नु मिलना चाहोगे, मैं बोलूंगा कियानू रीव्स, वीडियो किस सेलिब्रिटी नु मिलना चाहोगे, मैं बोलूंगा एंडी वॉरलॉक, कौन गॉड ऑफ वॉर द डायरेक्टर है, तानू कुछ नहीं पता, मैं पता मैं बोल सकता, ठीक है। मैनू बुक्स बहुत पसंद है, मैं गल कमा फरा के बुक्स ले आऊंगी, वो कहोगे किस सेलिब्रिटी नु मिलना चाहोगे, मैं कहूंगा जेके रोलिंग, हैरी पॉटर दी राइटर, मैनू बुक्स पसंद ही, मैनू की पसंद ही, सब लिखदा, ठीक है। फिर मैनू थोड़ा बहुत फाइनैंशियल नॉलेज वगैरह का, फाइनैंशियल एजुकेशन थोड़ा जहा वधिया लगता होना, स्टॉक मार्केट वगैरह का सब तो पसंद है, ठीक है। किनू मिलना चाहोगे, किस चीज़ बारे नॉलेज में आ गया, एक समा जो किसी ने तुहाडी मदद की हो, क्यू कार्ड आ गया, ठीक है। मैं कहूँगा कि मैं इनवैसट किया तो मेरे पैसे डुब गए, ठीक है। तो उस टाइम तो अर्श ने जरा मेरी मदद की, उन्हें मैंने समझाया कि किमें किमें कंपनी चूज करनी, इदा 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 कंपनी चूज करनी, सारी वोकैबलरी पा दो, क्यू कार्ड बना दो, तुम पांच चीज़ें चुनो, जिमें कि मान लो कि तू पेंटिंग पसंद है, घर जाके लिखो पेंटिंग, तो पेंटिंग बारे ना एक पेज भर लो अपने लिए, किसी नहीं दिखाना, कि जिमें कि मैं पेंटिंग पसंद है, मैं पेंटिंग इतों सीखी, मैं पेंटिंग करके आ फील हों, जिनी वोकैबलरी पेंटिंग बारे लिख सकते, लैंडस्केप, पोर्ट्रेट, आ वो अक्रैली कलर, स्कैच पेंस, पेंसिल कलर, जिनी वोकैबलरी लिख सकते लिख लो, पांच चीज़ें फड़ लो, कोई सारे क्यू कार्ड होंगे तो ही कटने। मेरे एक स्टूडेंट ही हरमनजीत, हम हरमन सर, ठीक है, हरमन सर ना क्रिकेट बहुत पसंद है, मैं उन्होंने कहता कि सर तुम जो मर्जी हो ना हर चीज़ को घुमा के क्रिकेट का लैके आना, वो प्रोफेसनल ट्रेनिंग लेंदे क्रिकेट के, प्रोफेसनल प्लेयर, ठीक है। मैं कहा तुम हर चीज़ को घुमा के क्रिकेट का लैके आना, उन्होंने क्यों कराया, एक विआह तुम देखा हो, ठीक है, सही है। हूँ इनू क्रिकेट किमें लैके आओगे, औखा ना, वो कहते मैं विआह से गया, उत्थे मेरा फेवरेट क्रिकेटर विराट कोहली भी आया, कहते मैं उन्होंने जाके मिले, उन्होंने गल की, आप सवाल पूछे, आ सवाल पूछे, आ सवाल पूछे, अद्धा के पा ही दिता ना उन्होंने, बाकी थोड़ा बहुत लिख लेंगे बोल लेंगे, ठीक है। एक मेरी स्टूडेंट ही डेंटिस्ट ही, उन्होंने एक बार क्यू कार्ड आया, एक टूल तो ही यूज किया, ठीक है, तो बोलन दी हैमर बारे, तो क्यू कार्ड नहीं बोलिया गया, कहते सर नहीं आइडिया गया, मैं यार तू डेंटिस्ट है टूल नहीं यूज करते, फिर उन्हें 3.5 मिनट बोलिया केंद्र बारे एयर ड्रिल बारे, फिर उन्हें यो जो आइडियाज बोले जे अपने को आ भी नहीं सकते, कहते मैं हमेशा अपने को दो एयर ड्रिल रख दी है, कभी कभी जो पेशेंट्स ज्यादा होने एक एयर ड्रिल हीटअप हो जाती, फिर मैं दूसरी यूज कर दी है, मैं इस जगह तो खरीदी है अमेजोन तो खरीदी है, मैं आ चीज़ फ्री मिलती है, इन्हें दी आती, सब बोलता उन्हें एयर ड्रिल बारे। सो वो चीज़ बारे बोलना जिन्हें बारे मैं पता वा, झूठ नहीं बोलना, मतलब झूठ बोलना मैं सच दे अराउंड घुमा के, ठीक है, समझे। स्टूडेंट्स आ जाता एक समा तुम कि घूम गए हो भी झूठ बोलना, कि घूम नहीं गए, क्यों कड़ा ना अपने बचपन की कोई मैमरी दसो, तो भी झूठ बोलना, बचपन की कोई मैमरी नहीं है तुहाडे बारे, क्यों कड़ा उन्हें भी झूठ, अपने बारे नहीं बोल सकते, लोगों क्यों कड़ा आता वा माई बेस्ट फ्रेंड, तो उन्हें बोलते ही हैल्प्स मी होमवर्क, कितना बेस्ट फ्रेंड होमवर्क मदद कराता यार, किहोजे दोस्त तुहाडे, क्या एलियन प्रजाति जी, कि बेस्ट फ्रेंड है जो पढ़ने मदद करता दस्यो, पर बेस्ट फ्रेंड नहीं जी ता, ठीक है। मेरा बेस्ट फ्रेंड मैं होमवर्क करा, मैं पहले दोबारा चेक करावे, कहते सही कराया कम वक्त, मैं फेल करा इंतजार।